Good afternoon, student. Today we are going to take a lecture on physics of arc welding. Under this topic, we are going to mainly cover two topics. That one is forces involved in the arc welding, and second one is metal transfer. In previous video lecture, we have completed three topics. That one is emission of electron, second one is arc initiation, and third one maintenance of the arc. Now we start the topic. That one is the forces involved in the arc zone and their significances. In this topic, we are going to see what are the different types of forces going to exist during the arc welding and their significance on the detachment of the metal droplets from the electrode tip. इस टॉपिक में हम देखेंगे कि हमारे कौन कौन से आपके फोर्सेस इन्वॉल्व हैं ड्यूरिंग द आर्क वेल्डिंग. आर्क जोन में कौन कौन सी फोर्सेस इन्वॉल्व होंगी एंड देयर सिग्निफिकेंस कि आइदर दीज फोर्सेस आर गोइंग टू असिस्ट और रेजिस्ट द डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉपलेट. ये मतलब ये जो छह आपके फोर्सेस हैं, हम इनका सिग्निफिकेंस देखेंगे कि ये आइदर या तो असिस्ट करेंगे या रेजिस्ट करेंगे डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉपलेट, जो आपका ड्रॉपलेट आपकी इलेक्ट्रोड टिप पे आपकी वो इनिशिएट होती है. सो first one is the forces which are involved in arc zone are gravity forces, second one surface tension, third one forces due to impact of the charge carrier, fourth forces due to metal vapors, fifth one forces due to gas eruption, and sixth one forces due to electromagnetic field. So let's start the first one. That one is gravity forces. As we know that in previous video lecture we have completed arc initiation and maintenance of arc. हमने previous video lecture में arc initiation cover किया था और maintenance of arc cover किया था. जैसे ही हमें पता चला कि arc, जैसे suppose करिए this one is electrode, this one is workpiece. After initiation of the arc, ये हमारा क्या हो गया, arc आपका initiate हो गया. After initiation of the arc, due to which a high heat is developed in between the electrode and workpiece, that one is known as arc zone. arc zone में आपका क्या होता है कि एक बहुत ज़्यादा हाई इंटेंसिटी की हीट आपकी क्या होती है, डेवलप्ड होती है, जिसकी वजह से आपके टेम्परेचर नियर अबाउट 3300 डिग्री सेल्सियस के आसपास आपका पहुंच जाता है. ड्यू टू दिस हाई टेम्परेचर some parts of the electrode is going to melt and some parts of the वर्कपीस इज गोइंग टू मेल्ट. इस हाई हीट की वजह से आपका कुछ पार्ट आपका इलेक्ट्रोड का मेल्ट हो जाता है और कुछ पार्ट आपका क्या होता है, वर्कपीस का मेल्ट हो जाता है. तो इसमें क्या होता है, इसको फिर से हम रब करते हैं. तो ड्यूरिंग दिस आर्क वेल्डिंग we are going to cover what are the forces involved. जब हमने अभी डिस्कस किया कि आर्क इनिशिएशन के बाद से आपके क्या होते हैं, कुछ मेटल्स जो इलेक्ट्रोड के टिप पे आपके कुछ पार्ट्स आपके क्या होते हैं, मेल्ट हो जाते हैं और आपके ये वर्कपीस के कुछ पार्ट्स आपके मेल्ट हो जाते हैं. तो मेल्ट होने के बाद से कुछ आपके मोल्टेन जो ड्रॉपलेट्स होते हैं आपके इलेक्ट्रोड के, वो हैंग आउट करते हैं विद द इलेक्ट्रोड टिप पे आपके क्या करते हैं, वो आपके वहाँ पे हैंगिंग पोजीशन में रहते हैं. ड्यूरिंग दिस पोजीशन ग्रेविटी फोर्सेस आपकी क्या करती है, एक्ट करती है. और ये जो ग्रेविटी फोर्सेस है, दिस ग्रेविटी फोर्सेस मेनली डिपेंड्स अपॉन द वॉल्यूम ऑफ द मोल्टेन मेटल. जो ये मोल्टेन मेटल है इसके वॉल्यूम पे डिपेंड करेगा एंड डिपेंड अपॉन द डेंसिटी ऑफ द मटेरियल. जो इलेक्ट्रोड आपकी जिस मटेरियल की बना होगा उसकी डेंसिटी पे डिपेंड करेगा. अब सपोज करिए ये आपका इलेक्ट्रोड, हम आपका क्या करते हैं, इसको वर्किंग कंडीशन में ऐसे रखते हैं, ये वर्क पीस है और ये है. तो आपको पता है कि ड्यू टू ग्रेविटी फोर्सेस आपका क्या होगा, ड्यू टू एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, दिस ग्रेविटी फोर्सेस विल एक्ट टुवर्ड्स द वर्क पीस. ये आपकी क्या करेगी, वर्क पीस के टुवर्ड्स आपकी क्या करेगी, एक्ट करेगी. इसकी वजह से ये क्या करती है, जो आपका जो ग्रेविटी फोर्सेस होती है ये आपकी क्या करती है, इस मोल्टेन ड्रॉप को क्या करती है, डिटैचमेंट मतलब आपका क्या होता है, रिमूवल ऑफ द मोल्टेन ड्रॉप, रिमूविंग ऑफ द मोल्टेन ड्रॉप फ्रॉम द इलेक्ट्रोड टिप. ये आपका क्या करता है, इलेक्ट्रोड टिप से आपका हेल्प करता है ताकि वो मेटल जो ड्रॉपलेट हो वो ट्रांसफ़र हो जाए फ्रॉम द इलेक्ट्रोड टू दी वर्कपीस पे आपका ये इजीली ट्रांसफ़र हो जाए.
अब ये मोल्टेन ड्रॉपलेट जो है इसका आपका कुछ वॉल्यूम होगा और कुछ आपका मटेरियल की आपकी क्या होती है, डेंसिटी होगी। तो ये जनरली आपका क्या होता है, जो ग्रेविटी फोर्स होती है वो आपकी क्या होगी, सिंपल आपका फिजिक्स है कि m इंटू जी, मास इंटू ग्रेविटी। और ये मास आपको पता है कि डेंसिटी के फॉर्म में क्या होता है, रो इंटू वी। तो रो क्या है, डेंसिटी ऑफ द इलेक्ट्रोड, एंड वी क्या है, वॉल्यूम ऑफ द मोल्टेन ड्रॉप विच इज प्रेजेंट एट द इलेक्ट्रोड टिप। इलेक्ट्रोड टिप पे आपका क्या हुआ, जो मोल्टेन ड्रॉप है उसकी उसका आपका क्या होता है, वॉल्यूम होता है। तो हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपका क्या होता है, ग्रेविटी फोर्स आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी निकल आएगी। और हाँ, इसमें मेन पर्पज़ ये होता है कि जो आपका जो ग्रेविटी फोर्स है वो आपकी क्या करेगी, ड्यूरिंग वेल्डिंग दिस विल असिस्ट द डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉप। ये आपका क्या करेगा, जो डिटैचमेंट है मोल्टेन ड्रॉप का फ्रॉम इलेक्ट्रोड टिप, उसमें आपका क्या करेगा, असिस्ट करेगा, मतलब उसको सहयोग करेगा ताकि आपका वो मोल्टेन ड्रॉप इलेक्ट्रोड टिप से इलेक्ट्रोड टिप से डिटैच हो जाए और ये ट्रांसफ़र हो जाए टुवर्ड्स दी वर्क पीस। Now let's start with the new new forces. That one is a surface tension. सरफेस टेंशन क्या होता है, जनरली आपका सरफेस टेंशन क्या करते हैं कि आपने फ्लूइड में भी पढ़ा होगा। सरफेस टेंशन में क्या करते हैं कि अगर सपोज करिए ये फ्लूइड पार्टिकल्स हैं, तो ये सरफेस टेंशन में क्या करेंगे, जो इनसाइड आपके फ्लूइड पार्टिकल्स होते हैं वो क्या करते हैं, ड्यू टू इट्स कोहेसिव फोर्सेस की वजह से क्या करते हैं, अपर पार्ट्स वाले मॉलिक्यूल्स को वो क्या करते हैं, अपनी तरफ खींचते हैं। इन दोनों के बीच में आपकी क्या होती है, कोहेसिव फोर्सेस लगती हैं, और इसकी वजह से ये क्या कर दे आर गोइंग टू ट्राई टू मेंटेन दी लोअर शेप। ये आपका क्या करते हैं, ये आपके जो कोहेसिव फोर्सेस होती हैं ये आपकी क्या करती हैं, लेस सरफेस एरिया को एक्सपोज करने की कोशिश करते हैं। इसलिए आपने पढ़ा होगा कि जब भी आपके रेन ड्रॉपलेट्स होती हैं वो क्या होती हैं, स्फेरिकल शेप में होती हैं, क्योंकि फॉर द गिवन वॉल्यूम के लिए आपका जो स्फेरिकल शेप होता है उसका सरफेस एरिया क्या होता है, कम होता है। जितना ज़्यादा आपका एरिया कम होगा उतनी सरफेस एनर्जी आपकी क्या होती है, कम होती है। इसीलिए आपको जितने भी, अगर सपोज करिए आप अगर पानी ऊपर से गिराते हैं फ्रॉम दी टॉप फ्लोर, थर्ड या फोर्थ फ्लोर से, तो वो धीरे धीरे क्या करते हैं, आपके जो पानी जो बल्क में गिरता है वो धीरे धीरे वो क्या करता है, सेपरेट होता जाता है और ड्रॉपलेट्स में आपके क्या होता है, कन्वर्ट हो जाते हैं, और स्फेरिकल में। क्योंकि each and every living thing in the universe is tried to live in its lower energy state. जो भी आपके मटेरियल हैं, ऑब्जेक्ट हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वो अपने क्या करते हैं, लोअर एनर्जी स्टेट में रहने के लिए कोशिश करते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे जो सरफेस टेंशन होता है आपका, जो ये ड्रॉपलेट्स हैं, तो ये सरफेस टेंशन आपके क्या करता है, ये टुवार्ड्स दी इलेक्ट्रोड की तरफ ये एक्ट करता है, और ये क्या करता है, ट्राई टू रेजिस्ट दी डिटैचमेंट ऑफ दी मोल्टेन ड्रॉप। ये जो आपका मोल्टेन ड्रॉप है ये आपका इलेक्ट्रोड है और ये आपका क्या है, मोल्टेन ड्रॉप है। तो इस मोल्टेन ड्रॉप को आपका वो क्या करते हैं, डिटैच होने में आपका क्या करता है, रेजिस्ट करता है, मतलब विरोध करता है एक तरह से। तो जनरली, और ये जो सरफेस टेंशन आपका जो फार्मूला है वो गिवन होता है कि जो सरफेस टेंशन आपकी इन्वॉल्व होगी या फोर्सेस जो होंगे वो क्या होंगे, 2 सिग्मा इंटू पाई आर ई स्क्वायर डिवाइडेड बाई 4r। आर ई क्या है, जो ये आपकी सरफेस टेंशन है वो डिपेंड करेगी आपकी इलेक्ट्रोड डायमीटर में। ये जो आर ई है वो क्या आपका इलेक्ट्रोड डायमीटर, और आर क्या है, रेडियस ऑफ द मोल्टेन ड्रॉप। जो ये मोल्टेन ड्रॉप है उसका ये आपका रेडियस है, और सिग्मा का है कोफिशिएंट ऑफ द सरफेस टेंशन। जो ये सिग्मा आपका है कोफिशिएंट ऑफ द सरफेस टेंशन का है। तो हमने पहले जो पढ़ा था, ग्रेविटी फोर्सेस वो क्या करती है, आपकी असिस्ट करती है, जो लेकिन सरफेस टेंशन वो क्या करता है, रेजिस्ट करता है। सिंपल आप इसको डे टू डे लाइफ में आप ऐसे देख सकते हैं कि आप क्या करो, सिंपली पुट योर फिंगर्स इनटू वाटर एंड रिमूव योर फिंगर टिप्स। जब आप रिमूव करते हो तो आपके फिंगर टिप्स पे आपके क्या करते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, वो आपके क्या करते हैं, हैंगिंग अराउंड योर फिंगर टिप्स। जो आपकी फिंगर टिप होती है उसके अराउंड वो क्या करते हैं, हैंग करते हैं। तो जनरली वो क्या होता है, ड्यू टू सरफेस टेंशन वो क्या करते हैं, रेजिस्ट करते हैं। इसलिए आप क्या करते हो, वाटर ड्रॉपलेट्स को हटाने के लिए आप हाथ को छिड़कते हो, मतलब एक तरह से करते हो ताकि पानी के ड्रॉपलेट्स आपके क्या हो, हाथ से डिटैच हो जाए। सेम फेनोमेना इज एक्टिंग इन द डिटैचमेंट ऑफ द इलेक्ट्रोड टिप। So now let's start with the third one.
फोर्सेज ड्यू टू इम्पैक्ट ऑफ द चार्ज कैरियर। इसमें हम क्या करते हैं, जो आपकी फोर्सेज हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में पढ़ा था कि आर्क इनिशिएशन के बाद से क्या होता है, इलेक्ट्रोड और वर्कपीस के बीच में हमारा क्या होता है, एक चार्ज कॉलम का वो पॉजिटिव आयन एंड निगेटिव आयंस के आपके क्या होते हैं, चार्ज कॉलम के आपके क्या होती है, डेवलप्ड हो जाती हैं। अब ड्यूरिंग दीज process while welding, these charge column tries to move towards the either workpiece or move towards the electrode। ये चार्ज कॉलम क्या करेंगे, या तो इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेंगे या वर्कपीस की तरफ मूव करेंगे। ये डिपेंड करेगा आपकी पोलरिटी ऑफ द आर्क वेल्डिंग। कौन सी पोलरिटी, अगर इलेक्ट्रोड आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा, तो निगेटिव आयंस आपके क्या होंगे, इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेंगे, और वर्कपीस आपका अगर निगेटिव होगा तो पॉजिटिव आयंस क्या करेंगे, उसकी तरफ मूव करेंगे। क्लियर है। तो इस फिगर में आप यहाँ से देखिए, जो आपने चार्ज कॉलम आपने डेवलप्ड किया, तो ये चार्ज कॉलम आपके क्या करेंगे, मूव करेंगे। अब हमारा क्या है, ये इलेक्ट्रोड है, इस इलेक्ट्रोड के टिप पे हमारा क्या है, मोल्टेन ड्रॉपलेट्स हैं। ये आपका क्या है, मोल्टेन ड्रॉपलेट्स हैं। इस मोल्टेन ड्रॉपलेट्स को ये क्या करेंगे, जो चार्ज कैरियर हैं ये आपके मूव कर रहे हैं, ये क्या करेंगे, इसको स्ट्राइक करेंगे और दे विल ट्राई टू रेजिस्ट दी डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉपलेट्स। जो आपके मोल्टेन ड्रॉपलेट्स है उसको रेजिस्ट करेंगे कि आप ये डिटैच ना हो, आसानी से ये डिटैच ना हो। तो इट मीन्स दे आर रेजिस्टिंग दी डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉपलेट। कौन सा फोर्स है, जो फोर्सेस किसकी वजह से आ रहे हैं, ड्यू टू इम्पैक्ट ऑफ द चार्ज कैरियर। ये आपके कंटिन्यूस आपके चार्ज कैरियर क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। जब ये मूव करेंगे तो ये क्या करेंगे, इम्पैक्ट करेंगे किस पे, मोल्टेन ड्रॉपलेट्स को, और रेजिस्ट करेंगे ताकि आपका मोल्टेन ड्रॉपलेट्स क्या हो, डिटैच ना हो उसके इलेक्ट्रोड से। नेक्स्ट वन इज फोर्सेस ड्यू टू मेटल वेपर्स। हमने ये बताया, सॉरी, जो इलेक्ट्रोड और वर्कपीस के बीच में कुछ ऐसे एलिमेंट होते हैं जिनकी आपकी मेल्टिंग पॉइंट कम होती है और वो क्या होता है, वेपोराइज हो जाते हैं, जनरली वेपोराइज हो जाते हैं। जब ये वेपोराइज हो जाएंगे तो वो क्या करेंगे, मूव करेंगे फ्रॉम वर्कपीस टू दी इलेक्ट्रोड। जब वो वर्कपीस और कैथोड इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेंगे तो वो भी क्या करते हैं, एक तरह से डिटैच होने के लिए आपको रेजिस्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो these are the molten droplets, these are the metal vapors। ये metal vapors क्या हो रहे हैं, आपके मूव कर रहे हैं towards the electrode। जब ये मूव करते हैं तो ये इस molten droplets को डिटैचमेंट में आपके क्या करते हैं, रेजिस्ट करते हैं। और ये मेटल वेपर्स जो है ये कैसे प्रोड्यूस हुए, ड्यू टू दी हाई टेम्परेचर बिटवीन आर्क जोन में हाई टेम्परेचर की वजह से क्या हुए, वेपर आपके मेटल वेपर्स आपके क्या हुए, इवॉल्व हुए हैं। So now let's start with the new forces due to gas eruption। इसमें आपके 4 फिगर हैं। गैस इरप्शन में क्या होता है कि जो आपके जैसे जो गैसेस बिल्डअप होती हैं ड्यूरिंग दी मोल्टेन ड्रॉपलेट्स, इनसाइड दी मोल्टेन ड्रॉपलेट्स, ये आपका क्या है, मोल्टेन ड्रॉपलेट्स है। इसके अंदर ये जो वाइट सा आपका देख रहा है ये आपके क्या है, गैसेस आपके क्या हैं, ये इवॉल्व हुई हैं। ये गैसेस आपकी इवॉल्व हुई। सपोज करिए आपका एक जो मटेरियल इलेक्ट्रोड का है वो कार्बन का है, और इन बिटवीन ड्यू टू दिस कार्बन दे विल रिएक्ट विद द ऑक्सीजन। ये क्या करेगा, कार्बन आपका ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा और ये आपका क्या फॉर्म करेगा, CO2। तो ये जो CO2 मॉलिक्यूल्स हैं ये आपके क्या होंगे, इवॉल्व हो गए इन द मोल्टेन ड्रॉपलेट्स। और ये मोल्टेन ड्रॉपलेट्स में कि धीरे धीरे जैसे जैसे टेम्परेचर आपका इंक्रीज करेगा तो ये जो इवॉल्व आपके गैसियस मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या करेंगे, साइज में आपके क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। और जैसे जैसे ये इंक्रीज करते जा रहे हैं तो एट द टिप पॉइंट ऑफ द मोल्टेन ड्रॉपलेट्स दे विल स्टार्ट टू बस्ट आउट। दे क्या करेंगे, वो बस्टिंग होने लगेंगे और क्या करेंगे, छोटे छोटे आपके पार्टिकल्स जो आपका मोल्टेन ड्रॉपलेट्स है उसको क्या करेंगे, स्कैटर्ड कर देंगे। वो यानी यहाँ पे आपका जो डिटैचमेंट होगा वो प्रॉपर आपका बेस्ट वे में नहीं होगा, जिसकी वजह से आपकी हैंडलिंग हो गया या प्रॉपर आपकी मेटल ट्रांसफ़र होता है फ्रॉम इलेक्ट्रोड इज़ नॉट पॉसिबल। तो इसीलिए आपका जनरली आपको क्या करते हैं, जो गैसेज फोर्सेस ड्यू टू गैस इरप्शन की वजह से आपका क्या होता है, प्रॉपर मेटल ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है इन केस ऑफ द आर्क वेल्डिंग। क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्सेस ड्यू टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। एक फोर्सेस आपका क्या आता है इसमें, इलेक्ट्रो जैसे कोई भी आपका कंडक्टिंग मीडियम है, अगर उस कंडक्टिंग मीडियम में आप करंट फ्लो कराते हो, तो उस
कंडक्टिंग मीडियम के अराउंड आपकी क्या होती है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आपकी क्या होती है, जनरेट होती है। तो यहाँ पे आप देखिए ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आपकी जब जनरेट होती है तो ये एट द टिप पॉइंट ऑफ द मोल्टन ड्रॉपलेट्स दे विल क्रिएट ए फोर्स, दैट फोर्स इज नोन एज पिंच फोर्स। ये जो फोर्स होता है आपका पिंच फोर्स की तरफ भी एक्ट करता है, और इस पिंचिंग फोर्स की वजह से क्या होता है, आपका जो मोल्टन ड्रॉपलेट्स होगा वो क्या करेगा, एक तरह से जैसे यहाँ पे इस पिंचिंग फोर्स की वजह से मोल्टन ड्रॉपलेट्स क्या करेगा, आसानी से आपका डिटैच होने में, वो आसानी से वो आपका क्या होगा, डिटैच हो जाएगा। किससे, फ्रॉम द इलेक्ट्रोड। इसको ऐसे समझिए जैसे हम आटा वगैरह आप क्या कहते हैं, सिंपल कुछ आटे वगैरह निकालते तो आप दो टिप से, उंगली के दो टिप से आप क्या करते हो, आटे को रिमूव करते हो, तो दैट वन इज नोन एज पिंच फोर्स। आप क्या करो, पिंच कर रहे हो। तो ये पिंच फोर्स आपका क्या करता है, असिस्ट करता है फॉर इन द डिटैचमेंट ऑफ द मोल्टन ड्रॉपलेट फ्रॉम द इलेक्ट्रोड। नेक्स्ट वन इज we are going to we are going to take lecture on metal transfer in arc welding। अब हम बात करेंगे कितने तरह से हम क्या करते हैं, मेटल को ट्रांसफ़र करते हैं आर्क वेल्डिंग में। फर्स्ट वन इज़ शॉर्ट सर्किट और डीप ट्रांसफ़र। पहला ये है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से या डीप ट्रांसफ़र कहते हैं। सेकेंड वन आपका ग्लोबुलर और ड्रॉप ट्रांसफ़र, एंड थर्ड वन इज़ स्प्रे ट्रांसफ़र। हम यहाँ पे मेटल ट्रांसफ़र की बात करते हैं, जो इलेक्ट्रोड टिप पे आपके जो मेटल मोल्टेन मेटल है, अब ये कैसे ट्रांसफ़र हो रहा है, किसमें, आपका वर्क पीस के जगह पे, मतलब वर्क पीस के जो जॉइंट है वहाँ पे आपके क्या करना है, ये इलेक्ट्रोड टिप से कैसे ट्रांसफ़र हो रहा है। तो ये तीन मेथड से होते हैं, पहला शॉर्ट, दूसरा ग्लोबुलर, और तीसरा स्प्रे ट्रांसफ़र। नाउ वी विल टॉक अबाउट द शॉर्ट सर्किट ट्रांसफ़र। इन शॉर्ट सर्किट जनरली क्या होता है कि आपके जो मेटल ड्रॉपलेट्स होते हैं जब वो धीरे धीरे ग्रो होते हैं तो दे विल टच दी वर्क सरफेस। ये जो आपका ये वेल्ड पूल है, ये जो आपका मोल्टन मेटल ड्रॉपलेट्स और प्लस वर्क पीस का जो मोल्टन पार्ट है, उन दोनों को हम क्या कहते हैं, वेल्ड पूल कहते हैं। जैसे ये आप यहाँ पे क्लियरली विजुअल है, ये वेल्ड पूल है। वेल्ड पूल क्या है, आपका मोल्टन मेटल ऑफ इलेक्ट्रोड प्लस मोल्टन मेटल ऑफ दी वर्क पीस, दोनों का ये आपका क्या है, लिक्विड फॉर्म है। तो जैसे जैसे आपका क्या इलेक्ट्रोड टिप पे आपका ड्रॉपलेट्स आपका इंक्रीज होता है और वो टच होता है एट दी मोल्टन ड्रॉपलेट्स, तो दे विल एंड along विद दैट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस जो हमने बताया था पिंच इफेक्ट की वजह से, उसकी वजह से ये क्या होंगे, ट्रांसफ़र हो जाएंगे। इसमें क्या होगा, टच होने के वजह से। शॉर्ट सर्किट में हमने बताया था कि जब इलेक्ट्रोड को आप वर्कपीस से टच करोगे तो शॉर्ट सर्किट होगा, तो दैट्स वाई इट इज़ नोन एज शॉर्ट सर्किट। अब इसमें जब ये टच हुआ तो ये जो मोल्टन ड्रॉपलेट्स होगा ये ट्रांसफ़र हो जाएगा फ्रॉम द इलेक्ट्रोड टू द वर्क पीस। इसमें आपका आसानी से इलेक्ट्रोड से वर्क पीस पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, दैट इज़ नोन एज शॉर्ट सर्किट और डीप ट्रांसफ़र। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्लोबुलर और ड्रॉप ट्रांसफ़र। इस ग्लोबुलर और ड्रॉप ट्रांसफ़र में हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो आपका जो करंट यूज होता है, करंट प्रीवियस वाले केस के में जो हमने डिप ट्रांसफ़र पढ़ा था उससे ज़्यादा होता है। जैसे ज़्यादा करंट आप अप्लाई करोगे तो मोल्टन ड्रॉपलेट्स का साइज़ आपका क्या होता है, बहुत ज़्यादा होगा, मतलब एज कंपेरिजन टू प्रीवियस वन, तो उसका साइज़ ज़्यादा होगा। तो उसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पे आपका क्या होगी, ग्रेविटी फोर्सेस जो हमने अभी पढ़ा था प्रीवियसली, ग्रेविटी फोर्सेस जो होंगी वो आपकी प्रोनाउंस हो जाएंगी, और साथ साथ में आपका ये रेड वाला देख रहे हो ये पिंच फोर्सेस, ये भी आपकी असिस्ट करेगी। तो ये दोनों आपके क्या करें, असिस्ट करेंगे, और जो मोल्टन ड्रॉपलेट्स होगा उसको क्या करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे टुवार्ड्स दी वेल्ड पूल। और ये जो आपका मेनली जो ट्रांसफ़र होता है ड्यू टू दी ग्रेविटी की वजह से होता है। नेक्स्ट वन इज स्प्रे ट्रांसफ़र। इन स्प्रे ट्रांसफ़र में आपका क्या होता है, प्रीवियसली हमने क्या किया, हाँ, जो ये मोल्टन ड्रॉपलेट ग्लोबुलर ट्रांसफ़र है, ये आपका अंडर हेड वेल्डिंग के लिए यूज़ करते हैं, मतलब हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आपके यूज़ करते हैं। नेक्स्ट वन इज स्प्रे ट्रांसफ़र। स्प्रे ट्रांसफ़र में हमने क्या किया, स्प्रे ट्रांसफ़र में जो हम बात करेंगे स्प्रे ट्रांसफ़र की, इसमें जो हम करंट देते हैं तो प्रीवियस जो आपका ग्लोबुलर ट्रांसफ़र है उससे ज़्यादा करंट हम इसमें देते हैं। जैसे जैसे हम इसमें करंट देंगे तो इसमें क्या करते हैं कि जो ड्रॉपलेट्स फॉर्म होंगी वो
टाइनी मतलब बहुत छोटे छोटे फॉर्म में आपके ड्रॉपलेट्स बनेंगे। इसमें ग्लोबुलर ड्रॉपलेट्स नहीं बनेंगे, एक एक्यूमुलेटेड ड्रॉपलेट्स नहीं बनेंगे। और ड्यू टू हाई करंट दे विल स्टार्ट जस्ट लाइक स्मॉल ड्रॉपलेट्स एंड दे विल प्रोजेक्टेड टुवर्ड्स दी वेलपूल। इसमें क्या करें, छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स बनेंगे। किसकी वजह से बन रहे हैं? ड्यू टू दी हाई करंट। हाई करंट की वजह से बहुत छोटे ड्रॉपलेट्स बनेंगे और ये क्या करेंगे, डायरेक्टली फिर हम इनको क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं टुवर्ड्स दी वर्क पीस पे हम ट्रांसफ़र करते हैं। दिस स्प्रे ट्रांसफ़र इज सुटेबल फॉर दी ओवरहेड वेल्डिंग। ये जो आपके जो स्प्रे ट्रांसफ़र होती है ये आपके क्या करती है, ओवरहेड वेल्डिंग के लिए यूज़ करते हैं। आई होप आपको इस वीडियो लेक्चर में ये दोनों टॉपिक क्लियर हो गए कि कौन सा टॉपिक हमने पढ़ा था, फोर्सेस इन्वॉल्व इन द आर्क वेल्डिंग एंड द मेटल ट्रांसफ़र ऑफ द आर्क वेल्डिंग। थैंक यू।